देखिए दोस्तों, ये हैं रुमाना आज़म। ये जो पहले आई थी हमारे पास, तो उनके गले में बहुत ज़्यादा दर्द था। इन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। ये संभल के बोल भी नहीं पा रही थी। गले में बहुत दर्द था। हम इनसे पूछते हैं कि अब आपके दर्द है? अब आपके दर्द है? नहीं है। अच्छा, कल आई थी आप? कल आई थी? कल भी आराम मिला था आपको? खांसी बहुत ज़्यादा थी, अब तो नहीं है? अच्छा, अब नहीं है। काफ़ी आराम है आपको? बढ़िया। नींद ठीक आ रही? कहीं दर्द तो नहीं है अब? फीवर तो नहीं आया था? फीवर भी नहीं आया था? मत अच्छा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है ना? स्माइल करिए। माशाल्लाह। चलिए, बहुत बढ़िया। कल आइएगा आप, ठीक है?